हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हमने मंगाया है नॉइस शॉट नियो 2 ट्रोली वायरलेस हेडफोन। तो मेरे पास एक ऑलरेडी है ग्रोव, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। इसकी भी हमने अनबॉक्सिंग की थी। अगर आपने उसका वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो ऊपर आई लिंक में लिंक आ जाएगा, वहाँ जाके वीडियो जरूर चेक करें। और इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं अभी अमन। Yo, I'm super excited. शॉर्ट्स नियो 2 हमने ऑर्डर किए हैं और अगर इसकी स्पेसिफिकेशन की बात की जाए तो फुल टच कंट्रोल है, हाइपर सिंक्रोनाइज है, 20 आवर का टोटल प्ले बैक टाइम है एंड गेमिंग मोड भी है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और भी बहुत सारी चीज़ें, बट इसके MRP की बात की जाए तो 5999 है, बट हमें ये पड़ा है 2299 में, क्योंकि ऑनलाइन हमें एक कोड मिल गया था जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और प्रोडक्ट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। वहाँ से जाके आप इसे बाई कर सकते हैं डिस्काउंटेड रेट पे। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं और करेंगे अमन। तो सबसे पहले निकले हैं रोहित शर्मा और ये बॉक्स है, इसमें निकले हैं ईयरबड्स। चलिए ओपन करते हैं और देखते हैं क्या क्या है बॉक्स के अंदर। जब तक अमन खोलता है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये कुछ फॉर एक्सटर्नल यूज़ ओनली। ओके, तो ये हमें यूज़ नहीं करना। शॉर्ट्स नियो 2 निकले हैं इसमें। एक ये बहुत ही मैनुअल है, ठीक ठाक सा मैनुअल है, जो कि हम पढ़ेंगे नहीं, बाद में पढ़ेंगे। और भी कुछ इसमें निकला है। देखिए, आज पहली बार चैनल के ऊपर 2 लोग इकट्ठे अनबॉक्सिंग कर रहे हैं और ये इसके प्रीसेट्स हैं जो बताए गए हैं कि कैसे यूज़ करना है और क्या चीज़ें हैं। चलिए अभी चलते हैं मेन पार्ट पे। ये है चार्जिंग केबल। चार्जिंग केबल में ये अच्छी क्वालिटी की केबल है और ये कुछ ईयरबड्स हमें एक्स्ट्रा दिए गए हैं जो कि यूज़ करेंगे हम अपने शॉर्ट्स के ऊपर। देखिए, इसमें 2 पेयर हमें ये दिए गए हैं और 2 पेयर अलग अलग दिए गए हैं, सो दैट कभी एक आधा गुम भी हो जाए तो कोई चैलेंज ना है। तो अभी चलते हैं मेन प्रोडक्ट के ऊपर। ये है हमारा मेन प्रोडक्ट। ओके, तो इसकी स्पेसिफिकेशन की अगर मैं बात करूं, सबसे बेस्ट चीज़ ये है कि ये खुलते ही देख रहे हैं आप, लाइट इसमें ऑन हो गई तो ये पेयरिंग के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। पहले इसे चार्ज करेंगे थोड़ी देर और फिर उसके बाद यूज़ करेंगे। देखते हैं क्या पावर बैकअप मिलता है, क्या चीज़ें मिलती हैं, कैसी क्वालिटी है, वो आपको बताएंगे। इसे फुल चार्ज करने के बाद हमने यूज़ किया है और इसका ये जो क्लिक का साउंड आता है बहुत ही बढ़िया है, बहुत अच्छा लगता है। तो ये दिखने में तो बहुत छोटे से हैं लेकिन बहुत पावरफुल हैं। ये इसमें एक LED दिखती है, ये जब भी ओपन करें तो इसमें ग्रीन सिग्नल आ रहा है, इट मीन्स कि फुल चार्ज है। यहाँ पे चार्जिंग के लिए केस दिया गया है, पोर्ट दिया गया और इसे हमने यूज़ किया है कॉल पे भी। कॉल की क्वालिटी बहुत अच्छी आती है इसकी। एंड यूट्यूब पे हमने इसमें ऑडियो सुना और भी बहुत सारी एप्लीकेशन में ऑडियो सुना। बेस बहुत अच्छा है और ये 4 कलर में अवेलेबल है। एक तो ये ब्लैक है जो हम आपको दिखा रहे हैं, रेड कलर अवेलेबल है, ग्रीन है और ब्लू कलर है। तो जो भी आपको अच्छा लगे वो आप ले सकते हैं। एंड ऑनेस्ट रिव्यू की मैं इसकी बात करूँ तो आपको ये एक बारी लेके ज़रूर ट्राई करना चाहिए। लिंक जो है इसका डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। डिज़ाइन इन इंडिया, तो इंडिया में इसका डिज़ाइन हुआ है। ये सारी स्पेसिफिकेशंस हैं। म्यूजिक एवरीडे, मतलब आप हमेशा इसे सुन सकते हैं। बैटरी बैकअप की बात की जाए तो 20 घंटे का कंपनी क्लेम करती है, बट आई थिंक 15-16 घंटे ये बहुत अच्छे से निकाल देगा। अगर राइट ईयरबड पे हम एक बार क्लिक करेंगे तो हमारा जो साउंड है वो एक वॉल्यूम ऊपर हो जाएगा, लेफ़्ट पे 1 टैप करेंगे तो डाउन हो जाएगा। एंड अगर हम राइट पे प्रेस करके रखेंगे तो नेक्स्ट सॉन्ग आ जाएगा, लेफ़्ट पे प्रेस करके रखेंगे तो प्रीवियस सॉन्ग दोबारा से प्ले हो जाएगा। किसी भी ईयरबड पे अगर हम 3 बार ही टैप करेंगे 1, 2 एंड 3 तो गूगल असिस्टेंट और सीरी ओपन हो जाएगा, वहाँ से आप वॉइस कमांड का यूज़ कर सकते हैं। तो ओवरऑल बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, आप इसे एक बार ही यूज़ करके ज़रूर देखें। एंड आज के लिए इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक आपसे मिलते हैं एक नई वीडियो में।